Hello, my dear students. Welcome to my class of astrophysics. Today's topic is motion and elementary concept of differential and integral for describing motion, part two. And previously I have completed part one, and there I have learned about some basic formulas. How can you perform differentiation? That means to find out the differential coefficient. Now I proceed the same lessons. Initially we will learn about or practice about the use of the differentiation through some examples, and I hope the concept of elementary concept of differentiation will be clear for you, and how these concepts are used in mechanics that also will be clear after this lesson. Instantaneous velocity of a particle. Number one, it is example one. The displacement in meter of a particle moving along x-axis is given by x equal to 18 t plus 15 t square. Find the instantaneous velocity at t equal to 0 and t equal to 2 second. It is our target. So isme jo diya hua hai, the particle is moving along the x-axis and the displacement that will be measured in SI system, that is in meter, and time in second. So uska jo displacement hai, x equal to 18 t plus 15 t square, is hisab se wo aage badhte ja raha hai. That means displacement that depends upon the time. Time ke saath displacement related hai. What task is to find out the instantaneous velocity. At any instant velocity kitna hoga, humko nikalna hai. हम लोग क्या दिया हुआ ना, x equal to 18 t plus 15 t square displacement. Now if we want to find out the instantaneous velocity, then we have to take differentiation. That means we have to derive this instantaneous velocity from these equations. इसलिए हम लोग जो vi बोलते हैं, instantaneous velocity, that is the derivative of x with respect to time. इसमें हम लोग x को बोलते हैं, it is the function of time t. That means the value of x that depends upon the time. इसलिए इसको हम लोग x, it is known as the function of time. And vi, instantaneous velocity, that is the derivative of the x, that means displacement. तो हम लोग कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे? Vi equal to dx dt. तो एक dt, it is one operator. That means differentiating both side, हम लोग ऐसा बोलते हैं, differentiating both side with respect to time. तो लेफ्ट हैंड साइड एक्स को हम लोग डिफरेंशिएट करते dx dt लिखेंगे, दैट इज नथिंग बट द v इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, एंड इट इज 18 t प्लस 15 t स्क्वायर. नाउ 18 t प्लस 15 t स्क्वायर, हम लोग इसको जो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ फॉलो करता है डिफरेंशिएशन, तो हम लोग इसको दोनों सेपरेट कर दिए हैं यहां पर. तो ddt ऑफ 18 t प्लस ddt ऑफ 15 t स्क्वायर. नाउ 18 इट इज कांस्टेंट 1, ये तो हम बाहर निकाल के रखेंगे. 18 dt dt plus 15 ddt of t square, then t square means it is the 2t, that is 2 into 2 minus 1, t to the power 2 minus 1, and then ultimately the vi, that is 18 plus 13t. That means after differentiation we get the expression for the instantaneous velocity. And abhi hum log jo question solve karna hoga, hum log question nahi tha. जो एट टी इक्वल टू 0, दैट मींस इनिशियल, एंड एट टी इक्वल टू 2 सेकंड व्हाट विल बी द इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी. सो नाउ वी गेट द एक्सप्रेशन फॉर द इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी पुटिंग द वैल्यू ऑफ टी, टी इक्वल टू 0 इन द फर्स्ट केस, दैट इज द वी इक्वल टू 18 प्लस 13 इनटू 0, दैट इज 18 मीटर पर सेकंड, एंड व्हेन टी इज द 2 सेकंड, वी इज द 18 प्लस 13 इनटू 2, दैट इज 18 प्लस 60, 30 to 260, that is 78 meter per second. So these two are instantaneous velocity at any instant. So हम लोग जो differentiate करके मिलता है वो instantaneous मिलता है. Actually जहाँ dt लिखा हुआ है वो very small, dt time means very small, and very small time interval, what is the distance travel? Obviously that is the instantaneous one. Now another example, example number 2. The position of an object is given by x equal to 2t square plus 3t. Find out that its motion is uniform and non-uniform. तो इसमें हमको पता लगाना होगा, जो x दे दिया है तो आप जो मोशन कैसा टाइप मोशन है ये भी हमको पता लगा सकता हूँ. x इज गिवन 2t स्क्वायर प्लस 3t, तो इनिशियली वी हैव टू डिफरेंशिएट इट विथ रेस्पेक्ट टू टाइम. तो हमको मिलेगा कितना, v इक्वल टू मिलेगा
dx dt, तो v is equal to dt of root square plus 3t. तो इसमें हम लोग इसमें भी डिस्ट्रीब्यूट लॉ फॉलो करता है, तो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हम लोग, तो dt of root square plus dt of 3t. तो इसमें हम लोग 2 बाहर निकल के आ जाएगा, dt of t square plus 3 यहां पर जो है ना बाहर निकल के आ गया dt of t. तो इसमें देखिए जो कांस्टेंट है हम लोग क्या नजर ले रहा हूं, तो इसमें देखो ये जो है 2 बाहर निकल के आ जाता है और t square का कितना होता है ना 2t होता है इसमें. सिमिलर t बाहर निकल के आ गया है, इसमें t का कितना होता है ना dt of t 1 होता है. कैसे 1 होता है, t to the power 1 था तो 1 minus 1 that is 0 divided by 1, तो t to the power 0 means 1. ultimately हम लोग डायरेक्ट भी लिख सकता हूं जो dt of t is 1. तो v is the 4t plus 3, as velocity is time dependent it means that motion is non uniform motion. मतलब ये कैसे हम बता रहा हूं ना, v since it depends upon the time, therefore time dependent, that means with respect to time v will be different at the different times. तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं ना, टाइम डिपेंडेंट मींस v इज नॉट कांस्टेंट. तो यहां टाइम जितना बढ़ते जाएगा v इंक्रीज होते जाएगा, दैट मींस वी कैन आल्सो से इट इज ऑन एक्सीलरेटेड मोशन. ये भी हम लोग अनदर डिफरेंशिएट करेंगे v v विद रिस्पेक्ट टू टाइम, अगर डिफरेंशिएट करते dv dt दैट इज नथिंग बट द एक्सीलरेशन. तो उसमें 4 into 1 हो जाएगा प्लस 0 हो जाएगा, दैट मींस एक्सीलरेशन भी हम लोग निकाल सकते हैं, दैट इज 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एंड दैट विल कांस्टेंट. दैट मींस फ्रॉम दिस गिवन इक्वेशन वी कैन से व्हिच टाइप ऑफ मोशन इज दिस. Now it is uniformly accelerated motion, हम लोग बोल सकते हैं, acceleration हम निकाल सकते हैं, that will be 4 meter per second if it is measured in SI unit. अभी acceleration को भी देखा जाए, uniform average instantaneous acceleration की बात हम लोग जानते हैं. Uniform जहां पर acceleration constant होता है, not depends upon the time. The velocity of a particle is given by v is equal to 2t square minus 3t plus 10 meter per second. That means it is given in the SI system. Find the instantaneous acceleration at t is equal to 5 second. ये हम लोग को निकालना है instantaneous acceleration कितना होगा. तो इसमें जो है दिया हुआ है v is equal to 2t square minus 3t plus 10. तो अब ये जो instantaneous acceleration a i which is written here, it is also known as the derivative of v with respect to time t. तो dv dt is equal to ddt of 2t square minus 3t plus 10. तो इसमें भी हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इसको, dt of 2t square minus dt of 3t plus dt of 10. dt of 10 it is will be 0 क्योंकि कांस्टेंट है, तो सर कांस्टेंट का रेट ऑफ चेंज 0 होता है क्योंकि चेंज जिसका होता ही नहीं, रेट ऑफ चेंज उसका 0 ही होता है, चेंज भी 0 ही होता है. अभी बाकी दोनों की बात किया जाए तो इसमें 2 बाहर निकल जाएगा और dt of t square के लिए 2t हो जाएगा क्योंकि 2 बाहर निकल के आ गया, 2 minus 1 that is t. तो 2 into 2t minus 3 into 1. तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे, इसमें ना 40 minus 3. तो एट इस हो गया इसका एक्सप्रेशन, दैट मींस एक्सप्रेशन फॉर द इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन एट t इज इक्वल टू 5 सेकंड. ए आई इज इक्वल टू 4 into 5 minus 3 दैट इज 20 minus 3 दैट इज 17 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. मतलब हम लोग को क्या निकालना था, इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन एट t इज इक्वल टू 5 सेकंड. इसमें और एक चीज बात आ गया है, t इंक्रीज होते जा रहा था, एक्सीलरेशन भी इंक्रीज होते जा रहा है. इक्वेशन जो था दैट इज इक्वेशन गिवन फॉर एक्सीलरेटेड मोशन, but which type of acceleration, it is not the uniform accelerated motion, it is increasing accelerated motion, मतलब non uniform accelerated motion, and it is in this case increasing type of accelerated motion ये दिया हुआ है. Now example 3 की बात किया जाए, a particle is moving in a straight line, its displacement at any instant t is given by x equal to 10t plus 15t cube, where x is in meter and t is given in second. तो इसमें भी similar type questions, here x is given, तो हम लोग को निकलना होगा एक एवरेज एक्सेलरेशन इन द इंटरवल t = 0 to t = 2 seconds एंड इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन एट t = 2 सेकंड. दिस इज आवर टास्क. तो एक ही जैसा हम लोग का प्रोटोटाइप, हम एक ही जैसे करते जा रहा हूं, एक समझ में आएगा तो सब एक ही जैसा है. एक्चुअली हम लोग यहां पर ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कैसे हम लोग जो कैलकुलस है, डिफरेंशियल कैलकुलस, डिफरेंशियल का कांसेप्ट मैकेनिज्म में यूज करते हैं, और ऐसे टाइप क्वेश्चंस हम लोग विदाउट कैलकुलस सॉल्व कर भी नहीं पाते हैं. ये भी बात एक है, गिवन इक्वेशन x = 10t + 15t क्यूब, तो वेलोसिटी कितना होगा, dx dt होगा, तो हम इसको dt of 10t + 15t क्यूब इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे. तो इसको dt of 10t + dt of 15t क्यूब दिस वन. तो इसमें 10 बाहर निकल के आएगा, dt of करेंगे प्लस 15 बाहर निकल के आ जाएगा, dt of tq लेंगे.
तो इसका तो वैल्यू आपका वन होता है डीडीटी ऑफ टी, क्योंकि टी टू द पावर वन, तो वन माइनस वन दैट इज टी टू द पावर जीरो दैट इज वन, तो टेन इंटू वन ये डायरेक्ट भी हम लिख सकता हूँ, इसका डीडीटी ऑफ टी इज वन ही होता है, प्लस फिफ्टीन इंटू डीडीटी ऑफ टी क्यूब, तो टी क्यूब का होता है थ्री टी स्क्वायर डिफ्रेंसिएशन थ्री माइनस वन दैट विल बी द टू, तो अल्टीमेटली वी विल बी टेन प्लस फोर्टी फाइव टी स्क्वायर. यू कैन ऑल्सो डायरेक्टली यू कैन थिंक अबाउट इट dv v is equal to dx dt that is 10 plus 15 into 3 t square that is 45 t square. Now we have to find out the average acceleration, and from the definition of the average acceleration, final velocity minus initial velocity divided by time taken for it, that means velocity difference divided by time interval. So at t is equal to 0 kitna velocity tha, let us say that is the v naught tha, v zero tha. तो हम उसको क्या लिख रहा हूँ, 10 प्लस 45 इनटू 0 स्क्वायर दैट विल बी द 10 मीटर पर सेकंड, इट इज द एक्सप्रेशन फॉर द वेलोसिटी. अगर यहाँ पर टी के वैल्यू 0 पुट करते हैं तो हम लोग पता चलता है कि इनिशियली कितना वेलोसिटी इसके पास था. नेक्स्ट जब 2 सेकंड में कितना वेलोसिटी होगा, इन दिस एक्सप्रेशन नाउ वी हैव टू पुट द वैल्यू ऑफ द टी इक्वल टू 2, देयरफॉर 10 प्लस 45 इनटू 2 स्क्वायर दैट इज द 10 प्लस 180 दैट इज 190 मीटर पर सेकंड. डेल्टा भी कितना होगा ना, v2 माइनस v0 दैट इज 190 मीटर पर सेकंड माइनस 10 मीटर पर सेकंड, दैट मींस जो फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी दैट इज 180 मीटर पर सेकंड. तो डेल्टा टी कितना होगा, 2 माइनस 0 दैट इज द सेकंड, इट इज द डेल्टा टी. तो हम लोग को टाइम इंटरवल 2 सेकंड हो गया है और जो वेलोसिटी इंक्रीज हुआ है दैट इज 180 मीटर पर सेकंड, एंड व्हाट विल बी द एवरेज एक्सीलरेशन, द वेलोसिटी चेंज इन द वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम टेकन फॉर इट, 180 मीटर पर सेकंड divided by 2 second, that is 90 meter per second square. So, okay, average acceleration. The average acceleration ka yahan par definition bhi ek bar clear ho gaya hai. Change in the velocity divided by time taken. But hum log ko nikalna hai instantaneous acceleration at any instant, that means after that 2 second, what will be the instantaneous, at that moment, what will be the acceleration. So, for that, we have to again differentiate this. जो वी जो है, वी इज 10 प्लस 45 टी स्क्वायर, तो हम उसको डिफरेंशिएट करते हैं विद रेस्पेक्ट टू टाइम, तो हमको मिलता है इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन. देन डीडीटी ऑफ 10 प्लस 45 टी स्क्वायर दैट इज डीडीटी ऑफ 10 प्लस 45 इनटू डीडीटी ऑफ टी स्क्वायर, तो इसमें 10 इट इज ए कांस्टेंट दैट इट इज अ जीरो, कांस्टेंट नंबर का डिफरेंशिएशन जीरो, 45 इनटू इट फॉर इट इट इज अ 2t दैट इज 90t. देन इट इज अ फार्मूला फॉर द इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन. नाउ you observe here the instantaneous acceleration that also time dependent, that means it is not the constant, at different instant it will be different. When t increases acceleration ai also increases, asymptotic motion hum bolte hain increasing accelerated motion, at t is equal to 2 second ai is equal to 90 into 2 that is 180 meter per second square. जब यहाँ पर हम लोग 2 सेकंड में इंस्टेंटेनियस कितना है तो हम लोग यहाँ 2 पुट कर देंगे, अगर 3 सेकंड पूछता है तो 3 पुट करेंगे, 5 सेकंड में कितना है तो आफ्टर 5 सेकंड तो 5 पुट कर देंगे. तो इसमें हम लोग एट 2 इज इक्वल टू टी इज इक्वल टू 2 सेकंड, तो इसमें हम लोग वैल्यू पुट कर दिया कितना, 180 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, दैट इज इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन ऑफ ए पार्टिकल एट 2 सेकंड इज 180 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बट एवरेज एक्सीलरेशन 0 टू 2 सेकंड इज 90 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. तो अभी हम लोग का और एक बात भी क्लियर होते जा रहा है कि एवरेज एक्सीलरेशन का कांसेप्ट अनदर इज द इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन, दीज टू आर डिफरेंट, दोनों का मतलब अलग है, ये भी हमको समझ में आ रहा है. नाउ एग्जांपल नंबर 4, द डिस्प्लेसमेंट x ऑफ ए पार्टिकल वेरीज विद टाइम t एज x इज इक्वल टू 4t स्क्वायर माइनस 15t प्लस 25, फाइंड द पोजीशन वेलोसिटी एंड एक्सीलरेशन ऑफ द पार्टिकल एट t इज इक्वल टू 0. तो हम लोग पोजिशन एट टी के लिए 0 तो हम डायरेक्ट निकल सकता हूँ, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दे दिया है टी के लिए 0, जब आप पुट करेंगे यहाँ 0 होगा, ये भी 0 हो जाएगा, ओनली एक्स इज इक्वल 25. बट फॉर अदर टू पार्ट्स वेलोसिटी एंड एक्सीलरेशन उसका वैल्यू चाहिए, तो हम कैसे निकालेंगे, कैन वी कॉल द मोशन ऑफ द पार्टिकल एज वन विद यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन, मतलब ये भी हम लोग क्या बोल सकते हैं, जो व्हाट इज द टाइप ऑफ मोशन, क्या यूनिफॉर्म एक्सीलरेटेड मोशन और नॉन यूनिफॉर्म एक्सीलरेटर मोशन, ये भी हम लोग देख ले पाएंगे आफ्टर दिस कैलकुलेशंस. गिवन पोजीशन एक्स इज इक्वल टू इट इज गिवन दैट 4t स्क्वायर माइनस 15t प्लस 25, देन व्हाट इज द इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी और इट इज नोन एज द डेरिवेटिव ऑफ द एक्स, तो एक्स का डेरिवेटिव हो गया v विद रिस्पेक्ट टू टाइम dx dt, इसको भी हम लोग अगेन डिफरेंशिएट करेंगे, तो 4t स्क्वायर
इसमें हम सेपरेट कर दिए हैं 15t और उसमें प्लस 25 ddt ऑफ, इसका तो वैल्यू 0 होगा क्योंकि कांस्टेंट नंबर है। उसके बाद ddt ऑफ 4t स्क्वायर माइनस ddt ऑफ 15t, तो 15 बाहर निकल के आएगा, ddt के लिए 1 होगा, इसमें 4t स्क्वायर के लिए 2t होगा, तो अल्टीमेटली कितना होगा, इट विल बी 80 माइनस 15, तो एक्सप्रेशन फॉर द वेलोसिटी दैट विल बी 80 माइनस 15। एक्सेलरेशन कितना होगा, तो एक्सेलरेशन होगा अगेन डेरिवेटिव ऑफ वी विथ रेस्पेक्ट टू टाइम टी, तो ये इधर डीवीडीटी, तो इसको हम लोग डिफरेंशिएट करेंगे, तो इसमें 15 के लिए 0 हो जाएगा और 80 के लिए 8 इनटू 1 दैट इज द 8, दैट मींस एक्सेलरेशन इज द इन एसआई सिस्टम 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एंड इट इज नॉट टाइम डिपेंडेंट, देयरफॉर एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट 1, एक आ गया है। अभी हम लोग जो क्वेश्चन था उसको सॉल्व करेंगे। तो क्या था इनिशियल, इनिशियल मतलब t इक्वल टू 0 मान लीजिए, तो x कितना होगा, तो हम इसमें t के वैल्यू 0 पुट कर देंगे इन द एक्सप्रेशन ऑफ द x, तो 4 इनटू 0 माइनस 15 इनटू 0 प्लस 25 दैट इज 25 मीटर। इनिशियल वेलोसिटी कितना होगा, नाउ दैट विल बी 8t माइनस 15, तो इन प्लेस ऑफ t यू हैव टू पुट 0, तो 0 इनटू 8 माइनस 15 दैट इज माइनस 15 मीटर पर सेकंड, एंड व्हाट इज द initial acceleration, that is a equal to 8 meter per second square, and it is not only initial acceleration since it not depends upon the time, it is constant throughout the whole time, so hum batayenge jo motion that will be uniform accelerated motion because the a that not depends upon the time t. Next, another example, the displacement of a particle starting from rest at t is equal to 0, it is given by x is equal to 3t square minus 3t cube, calculate the time at which acceleration of the particle becomes 0. मतलब इसमें x दे दिया है, आपको ये पता लगाना होगा acceleration कब 0 होगा, and that is starting from rest, that means t equal to 0 से start किए हैं, और इस हिसाब से आगे बढ़ते जा रहा है, displacement होते जा रहा है, तो acceleration कभी 0 होगा, कब acceleration 0 होगा हमको निकालना है। तो given x is equal to 3t square minus t cube, अगर हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो हम बोथ साइड को हम इसमें विद रेस्पेक्ट टू टाइम तो भी मिलेगा, तो हम डिफरेंशिएट करें 3 इनटू 2t होगा, दैट मींस 6t होगा यहां पर, एंड माइनस 3t स्क्वायर होगा, तो हम लोग को मिल गया है। अभी हम लोग डायरेक्टली भी लिख सकता हूं, शुरुआत में हम समझाने के लिए इतना सारा बात बोले हैं, स्टेप बाय स्टेप, फिर यहां पर भी स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूं, जो 3 बाहर निकल के आता है, t स्क्वायर का 2t होता है, और t क्यूब का माइनस 3t स्क्वायर होगा, माइनस 3t क्यूब का जो था, तो अल्टीमेटली जो एक्सप्रेशन फॉर द वेलोसिटी आ गया है 6t माइनस 3t स्क्वायर। डिफरेंशिएटिंग द इक्वेशन टू विद रिस्पेक्ट टू टाइम अगेन, तो हमको क्या मिलेगा, a मिलेगा, a इज द डेरिवेटिव ऑफ द वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम t, तो a इज इक्वल टू dvdt दैट इज ddt ऑफ 6t माइनस 3t स्क्वायर, तो 6t के लिए हम डायरेक्ट यहां लिख सकते हैं 6 * 1 माइनस 3 * 2t दैट इज 6 माइनस 6t, तो हम लोग एक ही जैसा काम करते जा रहा हूँ, तो हमको मिला क्या ना, व्हेन एक्सेलरेशन इज 0, तो कब 0 होगा, तो इसका इस वैल्यू में हम ए का वैल्यू 0 पुट करेंगे, तो 6 माइनस 60 इज इक्वल टू 0 और 60 इज इक्वल टू 6 दैट इज टी इक्वल टू 1 सेकंड, दैट मींस आफ्टर स्टार्टिंग एट 1 सेकंड द एक्सेलरेशन विल बी 0। तो हम कैसे कर रहा हूँ, अभी तक जो देख रहा हूँ, हम लोग अगर x दिया हुआ है, डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, वेलोसिटी निकालना है, तो उसको हम विद रिस्पेक्ट टू टाइम डेरिवेटिव ले रहा हूँ, अगर वेलोसिटी पता है तो एक्सेलरेशन निकालना है, तो हम लोग भी जो है ना उसका एक्सप्रेशन हम लोग विद रिस्पेक्ट टू टाइम डेरिवेटिव लेते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं, तो हमको वेलोसिटी मिल जाता है। अब यार एक और एक क्वेश्चन हम लेंगे, द मास ऑफ ए बॉडी इज 2.5 kg, इट इज इन मोशन, तो इसमें वेलोसिटी भी आफ्टर टाइम टी इन दिस वे इट इज गिवन, v इक्वल टू t क्यूब बाय 3 प्लस t स्क्वायर बाय 2 प्लस 1, calculate the force acting on the body at time t is equal to 3 second, मतलब at t is equal to 3 second में इसका force कितना होगा, थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़े हैं, इसमें mass दे दिया है 2.5 kg, velocity in this way change होते जा रहा है, velocity time dependent, velocity तो भी change हो सकता है, अगर कोई force काम कर रहा है उसको, तब तो force निकलना है, तो actually हम लोग को पहले निकलना होगा acceleration, and then we know mass into acceleration that will be the force, तो हम लोग का यहाँ पर वेलोसिटी दे दिया, डायरेक्ट हम एक्सेलरेशन निकाल सकता हूँ एक ही स्टेप में, और एक्सेलरेशन इज नथिंग बट द
डेरिवेटिव ऑफ भी विथ रेस्पेक्ट टू टी, दैट मीन्स डिफरेंशिएटिंग भी विथ रेस्पेक्ट टू टाइम। तो डीडीटी करके हम लोग एक ऑपरेशन अभी आपको समझ में आ रहा है, इट इज एक न्यू टाइप ऑफ ऑपरेटर है, इसको डिफरेंशिएशन ऑपरेटर बोलते हैं हम लोग, जिसमें हम लोग रेट ऑफ चेंज ही निकालते हैं। तो इसमें टी क्यू हो गया इसका, तो इसका तो जीरो हो जाएगा, इनका कितना होगा टी क्यू बाई थ्री, 33 इन 3 बाहर निकलेगा, टी स्क्वायर बाई थ्री प्लस 2 इंटू टी बाई टू, क्योंकि टू निकल गया, 2 माइनस 1 दैट इज 1 है पावर, तो 2t होगा इसका बाई 2 प्लस 0, तो नाउ 3 3 2 2 कैंसिल हो गया, दैट इज इक्वल टू टी स्क्वायर प्लस टी। दैट मीन्स अगेन वी आर ऑब्जर्विंग हियर द एक्सीलरेशन इज द टाइम डिपेंडेंट, दैट इज द मोशन दैट इज नॉन यूनिफॉर्म एक्सीलरेटेड मोशन। बेटर टू से इसमें नॉन यूनिफॉर्म, अगर पूछे कैसा टाइप नॉन यूनिफॉर्म है ना, इंक्रीजिंग एक्सीलरेटेड मोशन, क्योंकि टाइम जितना बढ़ेगा तो एक्सीलरेशन थ्रू बढ़ते जाएगा। तो बात होता है t इक्वल टू 3 सेकंड में कितने एक्सेलरेशन है, नाउ वी हैव टू पुट द वैल्यू ऑफ द t इक्वल टू 3 हियर, तो 3 स्क्वायर प्लस 3 दैट इज 12 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एज फोर्स इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, देयरफॉर वी कैन इजीली नाउ से व्हाट इज द फोर्स एक्टिंग ऑन इट, तो मास इज द 2.5 kg, एक्सेलरेशन इज द 12 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, देयरफॉर टोटल विल बी द 30 न्यूटन, इट इज नाउ आंसर। तो अभी हम लोग इसके प्रीवियस क्लास में थोड़ा बहुत हम लोग स्टार्ट किए थे, वहाँ पर कुछ रूल्स बताए थे, आज हम लोग इसको एप्लीकेशन किए हैं, तो ग्रेजुअली हमको समझ में आ रहा है व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ द डिफरेंशिएशन इन स्टडी ऑफ द मैकेनिक्स, हम कैसे एक कर रहा हूँ नॉट ओनली मैकेनिक्स, अब जहाँ भी ऐसे कोई रेट ऑफ चेंज निकलना होगा इन फ्यूचर डिफरेंट चैप्टर ऑफ फिजिक्स में, तो हम लोग इन दिस वे इसको डिफरेंशिएट करते जाएंगे, रेट ऑफ चेंज निकालेंगे इंस्टेंटेनियस, जहाँ पर कंटिन्यूस चेंज हो रहा है वहाँ पर हम लोग कैसे टाइप कैलकुलस यूज करेंगे। तो अभी हम जितना एग्जांपल लिए हैं इसमें एक चीज कॉमन हम लोग देख चुके हैं, अगर आपको डिस्टेंस दिया गया तो वहां से वेलोसिटी निकले, वेलोसिटी निकला दिया गया तो हम वहां से एक्सेलरेशन निकल लिए हैं, साथ साथ फोर्स भी निकल सकते हैं, मास इज गिवन। लेकिन अगर मान लीजिए उल्टा, सपोज वेलोसिटी दिया हुआ है तो एक टाइम डिपेंडेंट वेलोसिटी है एंड द एक्सप्रेशन इज गिवन फॉर इट, एंड यू हैव टू फाइंड आउट व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल इन अ पर्टिकुलर टाइम इंटरवल और व्हाट विल बी द इक्वेशन फॉर द डिस्टेंस ट्रेवल, चाहे एक्सीलरेशन दिया हुआ है उससे वेलोसिटी निकालना है, वेलोसिटी का एक्सप्रेशन दिया हुआ है वहां से हम लोग डिस्टेंस निकालना है, जैसे हम लोग रिवर्स प्रोसेस में चलना है तो उसके लिए कौन सा मैथमेटिक्स है, तो हम लोग रिवर्स प्रोसेस में चलेंगे तो उसका एंटी हम लोग बोलेंगे, एक एंटी डिफरेंशिएशन एक प्रोसेस है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का मतलब होता है समेशन होता है, इंटीग्रेशन इज द इनवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन, इफ वी नो द डेरिवेटिव ऑफ ए फंक्शन एंड वांट टू फाइंड द ओरिजिनल फंक्शन फ्रॉम व्हिच दिस इज डेरिवेटिव, दिस डेरिवेटिव हैज बीन प्रोड्यूस्ड, वी कैन टेक द हेल्प ऑफ द प्रोसेस कॉल्ड इंटीग्रेशन और एंटी डिफरेंशिएशन। मतलब क्या है ना, हम लोग जस्ट उल्टा चलना चाहते हैं, कोई डेरिवेटिव पता है किसका डेरिवेटिव, अगर वो क्वांटिटी को हम निकालना चाहते हैं तो हम लोग जो प्रोसेस में चलेंगे उसका रिवर्स प्रोसेस ऑफ द डिफरेंशिएशन हम लोग इंटीग्रेशन, उसमें रेट ऑफ चेंज निकाला गया था, इंटीग्रेशन मतलब टोटल चेंज कितना है, हम लोग उल्टा प्रोसेस में चलेंगे, तो इस टोटल चेंज मतलब एक चेंज का समेशन होता है, तो इसीलिए हम लोग ऐसे एस सिंबल यूज करते हैं, एस ऐसा टाइप सिंबल हम लोग यूज करते हैं फॉर द इंटीग्रेशन, दिस एस साइन इट इज नथिंग बट द इलांगेटेड एस, एस जो है ना इसको खींच के थोड़ा लंबा कर दीजिए तो देखने में ऐसा टाइप सिंबल हो जाता है, तो इसको हम इलांगेटेड एक्स बोलते हैं, ये ऐसा लिया गया है क्योंकि ये इंटीग्रेशन का मतलब होता है समेशन, इसमें ऐड किया जा रहा है, इसमें टोटल चेंज निकाला जा रहा है, जैसे डिफरेंशिएशन में था रेट ऑफ चेंज निकलना था, इसमें हम लोग क्या कर रहा हूँ, मैं इसमें टोटल चेंज कितना है वो निकल रहा हूँ, मतलब सम निकल रहा हूँ, इंटीग्रेट कर रहा हूँ, तो इसीलिए हम समेशन एस साइन इन्वॉल्व करते हैं। जैसे डी वाई डी एक्स इट इज नॉट डेरिवेटिव फॉर वाई विद रेस्पेक्ट टू एक्स एंड लेट अस सपोज दैट इज द एफ एक्स, तो हम लोग डी वाई क्या लिखेंगे, एफ एक्स इंटू डी एक्स लिखेंगे, तो इंटीग्रेशन दोनों साइड में करेंगे तो एफ एक्स इंटू डी एक्स, तो इसमें वाई कितना होगा, इसका जो इंटीग्रेट करके, क्योंकि वाई जो है दैट इज द डी वाई द एफ एक्स इंटू डी एक्स, इंटीग्रेशन डी वाई इंटीग्रेशन एफ एक्स इंटू डी एक्स एंड वाई इज नाउ इंटीग्रेशन एफ एक्स डी एक्स प्लस सी, सी इज वन कॉन्स्टेंट, एक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है, हम लोग इसको फॉर्मूला से बेटर समझेंगे, एग्जाम्पल से बेटर समझेंगे, इसमें कुछ फॉर्मूला हम लोग का यूज करेंगे, इसमें 2-3 फॉर्मूला अभी यूज करेंगे उसी बारे में बात करेंगे, ऐसा नहीं हम सारा फॉर्मूला अभी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। एक फॉर्मूला हो गया एक्स टू द पावर एन डी एक्स, दैट मीन्स एक्स टू द पावर एन का इंटीग्रेशन करना है, तो उसका फॉर्मूला होता है एक्स टू द पावर एन प्लस वन होल डिवाइड बाई एन प्लस वन प्लस सी provided n not equal to minus 1. That means if it is the 5, then 5 plus 1 x to the power divided by 5 plus 1 plus c.
इसमें माइनस थ्री तो माइनस थ्री प्लस वन होल डिवाइड बाय माइनस थ्री प्लस वन, लेकिन एक माइनस वन छोड़ के, क्योंकि माइनस वन के लिए ओनली फॉर दिस माइनस वन, दैट इज एक्स टू दी पावर माइनस वन डी एक्स, दैट इज डी एक्स बाई एक्स, एक लॉग फंक्शन में इसका आंसर आता है लॉग ऑफ ई बेस एक्स प्लस सी। ये बार बार सी क्यू लिख रहा हूँ, ये थोड़ा समझेंगे थोड़ा बाद में। फिर इंटीग्रेशन डी एक्स डायरेक्टली आप लिख सकते हैं, दैट इज एक्स प्लस सी, एंड प्लस सी इट इज फॉर्मेलिटी आपको लिखना होगा, क्यों लिखना होगा हम समझेंगे। ऐसा कैसे आ जाता है डी एक्स इजकल टू एक्स इंटीग्रेशन डी टी इजकल टू पी इंटीग्रेशन डी वाई द वाई इंटीग्रेशन डी वी द वी, कैसे ना एक्स टू दी इंटीग्रेशन डी एक्स मीन्स इसमें कुछ नहीं तो वन है हम लोग समझ सकता हूँ, एक्स टू दी पर जीरो इंटू डी एक्स, तो एक्स टू दी पर जीरो प्लस वन डिवाइड बाई जीरो प्लस वन, प्लस सी इसमें करेंगे तो एक्स टू दी पर जीरो प्लस वन मतलब एक्स टू दी पर वन बाई वन दैट इज एक्स प्लस सी। और यू कैन डायरेक्टली राइट इंटीग्रेशन डी एक्स इज द एक्स इंटीग्रेशन डी वी द वी इंटीग्रेशन डी टी इज द टी। Another, जो हम लोग को बहुत ज्यादा यूज करने वाला हूँ जो इसका डिस्ट्रीब्यूशन लॉ, दैट इज द इंटीग्रेशन ऑफ यू प्लस वी डी एक्स एंड यू दैट इज इंटीग्रेशन यू डी एक्स प्लस इंटीग्रेशन वी डी एक्स, और सारा फॉर्मूला जो है जब जब हम लोग यूज करेंगे तब हम सीखते रहेंगे। अभी दो तीन जो फॉर्मूला है इसी से हम लोग इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट ले लेता हूँ। इसमें हम लोग इंटीग्रेशन को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक इंडेफिनेट इंटीग्रेशन एंड अनदर हो गया डेफिनेट इंटीग्रेशन, मतलब इंडेफिनेट इंटीग्रल्स एंड डेफिनेट इंटीग्रल्स, इंटीग्रेशन इंटीग्रल्स दोनों वर्ड हम लोग यूज करते हैं। तो इसमें जो इंडेफिनेट इंटीग्रल पहले हम समझ लेते हैं, फिर डेफिनेट समझेंगे, फिर दोनों एक साथ में समझेंगे। आप इसमें एक चीज पता चल जाएगा क्यों हम लोग प्लस सी लिखते हैं, ये भी हमको क्लियर हो जाएगा। इफ ए फंक्शन एक्स इज गिवन बाई वाई इजल टू एक्स टू दिवर फाइव प्लस सी, वेयर सी इज ए कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, इसमें y जो है इसको हम लोग फंक्शन ऑफ x, क्यों फंक्शन बोला जाता है इससे हम बता रहा हूँ ना, फॉर द डिफरेंट वैल्यू ऑफ x y विल बी डिफरेंट, मतलब y वैल्यू ऑफ y दैट डिपेंड्स अपॉन द x, देयरफॉर इट इज नोन एज द y द फंक्शन ऑफ x। अभी हम इसका डेरिवेटिव ऑफ y विथ रेस्पेक्ट टू x निकालते हैं, मतलब डिफरेंशिएट करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू x, तो हम d dx से हम डिफरेंशिएट किए दोनों साइड को, तो दोनों साइड हम डिफरेंशिएट किए हैं तो कितना हो जाएगा ना x टू द पावर 5 के लिए डिफरेंशिएशन होगा 5 इनटू एक्स टू द पावर 4 हो जाएगा, सी के लिए हो गया 0। दैट मींस इफ यू से यू कैन से द डेरिवेटिव ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x फॉर दिस एक्सप्रेशन दैट इज द 5 इनटू एक्स टू द पावर 4, मतलब dy dx इज द 5 इनटू एक्स टू द पावर 4 इन प्लेस ऑफ c, इफ वी टेक एनी अदर कांस्टेंट लाइक 9 माइनस 5 प्लस 5 12 10 एनी नंबर एनी कांस्टेंट मे बी 0, उसका भी हम डिफरेंशिएट करेंगे कितना मिलेगा इतना मिलेगा, मतलब यहाँ सी जो है सी के बदले हम दूसरा कुछ भी करते हैं तो भी होगा। तो हम लोग ऐसे मान लीजिए एक्सप्रेशन था वाई इक्वल टू एक्स टू पावर 5 प्लस 9 था, हम उसका डेरिवेटिव लिए डिफरेंशिएट किए डेरिवेटिव लिए, सब एक ही लैंग्वेज हम डिफरेंट ढंग से बोलते रहते हैं, अब सुन अभी थोड़ा कुछ समझ में आ रहा है आप लोग को तो डेरिवेटिव या डिफरेंशिएशन। तो डी वाई डी एक्स दैट इज द 5 एक्स टू पावर 4 दैट इज द 5 प्लस 0 तो 5 एक्स टू पावर 4। अभी हम लोग का टारगेट यही है अगर dy dx दे दिया डेरिवेटिव दे दिया y विद रिस्पेक्ट टू x देन व्हाट इज द y क्या था जो उसका डिफरेंशिएट करने को दे मिला है, तो हम उसका रिवर्स प्रोसेस में चलना होगा, तो हमको क्या करना है इंटीग्रेशन करना होगा। एज इंटीग्रेशन इज रिवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन, सो 5 इसमें इंटीग्रेशन 5 x टू द पावर 4 dx वुड बी इक्वल टू x टू द पावर 5 प्लस c, मतलब अगर यहां जहां से स्टार्ट किए थे y इज द x टू द पावर 5 प्लस c उसको हम डिफरेंशिएट करके मिला था 5 एक्स टू द पावर 4, तो हम इसको इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x हम इंटीग्रेशन करेंगे तो फिर y का जो वैल्यू था वो मिल जाना चाहिए। बट यूजिंग द स्टैंडर्ड इंटीग्रल फार्मूला एज डिस्कस्ड अर्लियर वी हैव तो 5 इंटीग्रेशन 5 एक्स टू द पावर 4 dx तो 5 बाहर निकल के आ गया, इंटीग्रेशन का रूल क्या था ना x टू द पावर 4 प्लस 1 नीचे 4 प्लस 1 जो फर्स्ट रूल है सबसे ज्यादा हम वही यूज करेंगे, इंटीग्रेशन x टू द पावर n dx होता है x टू द पावर n प्लस 1 डिवाइड बाय n प्लस 1, तो ये इंटीग्रेशन होता है यहाँ पर। तो इसमें हम लोग को देखते हैं कितना हुआ ना 5 x टू द पावर इसमें 4 प्लस 1 5 नीचे हो गया 4 प्लस 1 5 5 5 कैंसिल हो गया दैट इज x टू द पावर 5, लेकिन इसमें c जो है वो तो नहीं मिल रहा है, इसमें c का वैल्यू कितना था 9 था ना 5 था क्या था, ये इंटीग्रेशन प्रोसेस में हम लोग को c तो एक जरूर होगा हो सकता है क्योंकि हम लोग आप पहले देखे c था डिफरेंशिएट किए थे प्लस c प्लस 9 तो हम लोग ये मिल गया था, तो इंटीग्रेशन हम कर रहा हूँ लेकिन
वो तो मिलना चाहिए था ना, तब हम रिवर्स प्रोसेस बताएंगे। इट मीन्स ड्यूरिंग इंटीग्रेशन ए कॉन्स्टेंट डाइज नॉट एपियर, कॉन्स्टेंट जो है ना वो एपियर नहीं हो रहा इंटीग्रेशन। तो इसीलिए रिवर्स प्रोसेस तो बोल रहा हूँ लेकिन एग्जैक्ट रिवर्स प्रोसेस नहीं है। हम डिफ्रेंशिएट किए थे जो मिला था, फिर उसको इंटीग्रेशन करेंगे तो सेम जो पहले था उसे मिल जाना चाहिए वाई का। वाई में था एक्स टू फाइव प्लस सी था, चाहे फाइव नाइन था, लेकिन वो तो मिला नहीं इंटीग्रेशन में। इट इज ड्यू टू द फैक्ट दैट डिफरेंशियल कोफिशिएंट ऑफ ए कांस्टेंट इज जीरो। क्योंकि ऐसा प्रॉब्लम क्यों हुआ है ना, कोई भी कांस्टेंट हो, कुछ भी वैल्यू हो तो जीरो ही हो जाता है। फाइव था ना, सी था ना, नाइन था, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसलिए हम डेफिनेट सी के वैल्यू, हम यहाँ एक तो सी कांस्टेंट तो था दैट मे बी जीरो, ऑलवेज होगा ही बात नहीं है, लेकिन वो कितना था तो हम पता नहीं लगा पा रहा हूँ। हेंस वी कैन नॉट से डेफिनेटली वेदर दिस इज इक्वल टू एक्स टू दिवर फाइव और एक्स टू दिवर फाइव प्लस सी और एक्स टू दिवर फाइव प्लस नाइन। ये तो डेफिनेटली नहीं बोल पा रहा हूँ। ए भी हो सकता है, ए भी हो सकता है, सी के वैल्यू जीरो भी हो सकता है, सी के वैल्यू कुछ भी हो सकता है। तो ये जो इंटीग्रेशन जहाँ डेफिनेटली हम कॉन्स्टेंट के वैल्यू नहीं बता रहा हूँ, हाँ दैट इज एंड वॉट इज द वैल्यू ऑफ सी, सच एन इंटीग्रेशन इज नोन एज द इनडेफिनेट इंटीग्रेशन। मतलब डेफिनेटली इसमें जो कॉन्स्टेंट आएगा उसका वैल्यू हम नहीं बता पा रहा, वो नॉन नहीं हो पा रहा है, उसमें कुछ भी हो सकता है। तो कांस्टेंट क्योंकि डिफरेंशिएट जब करते तो जीरो ही हो जाता है, तो कोई भी कांस्टेंट जीरो हो जाता है, फाइव होगा जीरो होता है, सिक्स होगा जीरो होता है, सी होगा तो भी जीरो होता है। तो हम इंटीग्रेशन मेथड में उसका हम वैल्यू नहीं पता लगा सकते हैं, तो इसीलिए दिक्कत है इसमें। नेक्स्ट हो गया दूसरा टाइप इंटीग्रेशन होता है डेफिनेट इंटीग्रेशन। व्हेन अ फंक्शन इज इंटीग्रेटेड बिटवीन द डेफिनेट लिमिट्स द इंटीग्रेशन इज कॉल्ड डेफिनेट इंटीग्रल। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए यहाँ से हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे कोई फंक्शन जो है dx a टू b, तो जो आएगा उसका इंटीग्रेशन के बाद हम लोग लिमिट लेंगे। ए को बोलते हैं लोअर लिमिट और बी होता है अपर लिमिट बोलते हैं। तो अपर लिमिट, इसके बाद हम लोग इसको अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट कर लेते हैं तो एक डेफिनेट वैल्यू मिल जाता है। तो इट इज टू बी नोटेड दैट नो कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन इज इन्वॉल्व इन द इंटीग्रेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल। इसमें जो डेफिनेट वैल्यू मिल जाता है इसमें कोई इंटीग्रेशन कॉन्स्टेंट नहीं आता है, डायरेक्ट हम लोग डेफिनेट वैल्यू मिल जाता है। तो ये जो डेफिनेट इंटीग्रेशन फिजिक्स में हम लोग सबसे ज्यादा डेफिनेट इंटीग्रेशन करते हैं, इंडेफिनेट किया जाता है, उसे यूज कॉम होता है। हम लोग डेफिनेट इंटीग्रेशन पाएंगे इन फ्यूचर, हम उसको यूज देख लेंगे, एक दो एग्जांपल भी अभी अभी देख लेंगे हम लोग। तो इवैल्यूएट जैसे मान लीजिए हम एक ही चीज को हम दो टाइप से इंटीग्रेशन कर रहा हूँ, जैसे एक्स की को इंटीग्रेशन करना है और एक इनडेफिनेट इंटीग्रेशन लेना है, एक पर हम डेफिनेट इंटीग्रेशन करना है। तो इनडेफिनेट इंटीग्रेशन अभी अभी रूल सीखे हैं, तो एक्स क्यू डी एक्स इसका इंटीग्रेशन, तो एक्स टू दिवर थ्री प्लस वन नीचे हो गया थ्री प्लस वन प्लस सी, आपको सी लिखना होगा क्योंकि इसमें कोई कांस्टेंट हो सकता है नहीं भी हो सकता है, बट यू हैव टू राइट इट कांस्टेंट। तो कितना हुआ एक्स टू दिवर फोर बाई फोर प्लस सी हुआ है इसमें। लेकिन जब हम लोग इसको डेफिनेट इंटीग्रल करेंगे, मतलब हम लोग कितना इकट्ठा कर रहा हूँ, ऐड कर रहा हूँ, एक्स का वैल्यू रेंज कहाँ से कहाँ तक ले रहा हूँ, स्टार्टिंग रेंज स्टार्टिंग हो गया एक्स का वैल्यू वन से लेकर एक्स का वैल्यू फोर तक, उसको हम इंटीग्रेट करते हैं, समेशन लेते हैं एक्स के ऊपर जो ग्रेजुअली वेरी होते जा रहा है, वन से स्टार्ट हुआ है फोर तक पहुंचा, तो टोटल चेंज कितना हुआ है, ऐसा टाइप इंटीग्रेशन बोलते हैं डेफिनेट इंटीग्रेशन। तो हम कैसे करते हैं देख लीजिए, एक एग्जाम्पल देख लीजिए, इसमें एक्स टू दी पावर फोर बाई फोर तो होगा इतना था, लेकिन हम लोग नीचे लिखेंगे लोअर लिमिट, ऊपर में लिखेंगे अपर लिमिट। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, एक्स का बदल हम लोग एक बार अपर लिमिट पुट करेंगे और उसका तो माइनस साइन ही देना है, दूसरा कुछ साइन प्लस को भी नहीं होगा, माइनस ही देना होगा। फिर इसमें जो है एक्स का वैल्यू लोअर लिमिट पुट करेंगे, तो अपर लिमिट हो गया एक्स टू दी पावर फोर बाई फोर माइनस लोअर लिमिट एक्स का वैल्यू पुट कीजिए तो वन बाई फोर, तो एक वन बाई फोर वन टू दिवर फोर तो वन ही होता है, और फोर टू दिवर फोर बाई फोर दैट मीन्स इसमें तो एक फोर कट जाएगा तो फोर टू दिवर फोर था, इसमें फोर क्यू हो गया माइनस वन बाई फोर एंड दैट इज सिक्सटी फोर माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव दैट इज सिक्सटी थ्री पॉइंट सेवन फाइव। अगर इसमें अगर बोलते जीरो टू फोर कितना है, तो इसमें जीरो हम जीरो पुट करते हैं तो कितना हो जाता है, सिक्सटी फोर विल बी द आंसर। देखिए एक ही फंक्शन जो था हम उसको एक बार इंटीग्रेशन किए हैं, ये था एक एक्सप्रेशन हमको मिला, एक इक्वेशन जैसे मिल गया है, इसको हम बोलते हैं इनडेफिनेट इंटीग्रेशन, और इसको डेफिनेट इंटीग्रेशन दैट मीन्स हम लोग जो इंटीग्रेट कर रहे हैं हम लोग को पता है कहाँ से कहाँ तक एक्स का वैल्यू लेना है, लोअर लिमिट अपर लिमिट। नेक्स्ट एग्जाम्पल टू, एग्जाम्पल टू हम थोड़ा बाद में बोलते हैं, पहले एग्जाम्पल थ्री और फोर देख लिया जाए क्या है। हम जब वहाँ डिस्कशन कर रहे थे उसमें हम बताए थे जहाँ पर एक्स दिया हुआ उससे भी निकला तो डिफ्रेंशिएट कीजिए, भी निकला है दिया हुआ है तो ए निकलना होगा तो डिफ्रेंशिएट कीजिए। अभी हम रिवर्स प्रोसेस में चलेंगे, मान लीजिए एक्सीलरेशन दे दिया है उसके बाद वेलोसिटी निकलना है, वेलोसिटी दिया है उसके बाद उसका मदद से हम लोग डिस्टेंस ट्रेवल निकालते हैं, तो कैसे करेंगे
the acceleration of a particle in meter per second square is given by a is equal to 3t square plus 2t plus 2, where time t in second. If the particle starts with a velocity 2 meter per second, the case start with the velocity means velocity ka lower limit hum log de diye hain for 2 meter per second at time t is equal to 0. So the initial velocity is at 2 meter per second. Find the velocity at the end of 3 seconds. So 3 second ke baad uska velocity kitna hoga? But acceleration is given here. Velocity diya nahi. So acceleration to hum log velocity mein jayenge. So acceleration hota hai derivative of velocity with respect to time t. तो डेरिवेटिव से हम लोग जो ओरिजिनल क्वांटिटी में हम रिटर्न जाएंगे तो कैसे जाएंगे, ये अगर समझ में आ जाएगा तो हम लोग बहुत सारा बात इंटीग्रेशन के क्लियर हो जाएगा. से a is equal to 3t square plus 2t plus 2, तो a is nothing but the dvdt, तो dvdt is equal to 3t square plus 2t plus 2. तो हम लोग dvdt, क्योंकि a हमको जानकारी होना चाहिए, a is the dvdt, मतलब a is the derivative of velocity with respect to time t. तो dv कितना होगा, तो हम लिखेंगे 3t square plus 2t plus 2 और dt. The time changes from 3 to 0 second. 0 to 3 second. So 0 second is the lower limit and 3 second is the upper limit of the time. Velocity changes from 2 meter per second to velocity v. हमको जो निकलना है, मतलब शुरुआत में इसका मतलब ये दे दिया है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो टाइम 0 था उस टाइम इनिशियल वेलोसिटी था 2 meter per second. जब टाइम 3 सेकंड हुआ है उस टाइम वेलोसिटी कितना होगा, और हमको दिया हुआ एक्सप्रेशन फॉर द एक्सीलरेशन, तो एक्सीलरेशन से हम लोग वेलोसिटी निकालना है. तो हम पहला स्टेप इसे ही करेंगे. नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग द अबव रिलेशन विद इन द कंडीशंस ऑफ मोशंस. कंडीशन दीज आर द कंडीशंस, जो कंडीशन दिया हुआ है तो इसमें हम लोग लोअर लिमिट क्या लेंगे, वेलोसिटी का 2 लेंगे, क्योंकि दिया हुआ है 2. 2 से लेकर के फाइनल होगा v, जो हमको निकालना है. यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ द v. तो इसमें टाइम का जो हम इंटीग्रेशन कर रहा हूं, तो टाइम का लिमिट लेंगे 0 से लेकर 3 सेकंड तक. तो इसमें टाइम का जो इंटीग्रेशन ले रहा हूं 3t स्क्वायर प्लस 2t प्लस 2 इसमें dt. तो इसमें देखिए इंटीग्रेशन dv का क्या होता है, v होता है इसमें 3t स्क्वायर बाय dt. देखिए यहां पर क्या होता है ना, इसमें t स्क्वायर का होता है इंटीग्रेशन हो गया t क्यूब बाय 3, क्योंकि 2 प्लस 1 डिवाइड बाय 2 प्लस 1. इसमें लोअर लिमिट हम लोग ऐसे लिख रहा हूं, देखिए स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहा हूं, लोअर लिमिट 0 से लेकर टाइम का अपर लिमिट 3 सेकंड दिया गया है, तो ऐसे लिखेंगे. इसमें t था, t dt का इंटीग्रेशन होता है t स्क्वायर बाय 2, क्योंकि 1 plus 1 2, नीचे 1 plus 1 2 इसका आपका की है इसमें. तो इसमें जो एक क्यूब नहीं है, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जैसे आप मत सोचिए होल क्यूब लिखे हैं, इसमें लोअर लिमिट इज 0, अपर लिमिट इज 3 लिखा गया है. सिमिलरली dt का इंटीग्रेशन होता है t, उसका यहां भी लोअर लिमिट अपर लिमिट 0 टू t, सब में टाइम में सब में सेम लिमिट हम लोग लिखे हैं. नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, एक ही जैसा स्टेप बार बार करना होता है हम लोग को. अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट कीजिए, भी का बदले अगर भी पुट कीजिए, अगर माइनस टू पुट कीजिए माइनस लोअर लिमिट. ठीक है, 3 हम इसे पहले से कैंसिल कर सकते हैं. अच्छा ठीक है, बाद में हम कैंसिल कर देंगे. तो इसमें अपर लिमिट हो गया 3 क्यूब माइनस लोअर लिमिट हो गया 0, 0 क्यूब हो गया है. इसमें 2 इंटू इसमें 3 स्क्वायर माइनस 0 स्क्वायर बाई 2 हुआ है, प्लस 2 इंटू 3 माइनस 0 हुआ है. तो 3 3 कैंसिल हो गया, कट गया 2 2 कट गया है, और इसमें कितना हो गया, तब देखिए 3 क्यूब ऊपर में आ गया है, 3 क्यूब होता है 27, और उसमें 2 2 कट गया तो 3 स्क्वायर इतना 9, और इसमें हो गया 6. तो अल्टीमेटली कितना हो गया है ना, 42. तो इसमें v माइनस 2 इज 42, देयरफॉर v विल बी 42 प्लस 2, दैट इज 44 मीटर पर सेकंड. तो क्या किया हम लोग, देखो क्या किया हम लोग, एक्सीलरेशन दिया हुआ था हमको, वेलोसिटी निकालना है, और ये डेफिनेट इंटीग्रल क्यों बताया जा रहा है, हम लिमिट दिया हुआ है, शुरू कहाँ था अंत कहाँ पर होगा वो निकालना है हमको. शुरू वाला लिमिट देते हैं लोअर लिमिट, अपर लिमिट जो था वो निकालना है. टाइम का लोअर लिमिट दे दिया, अपर लिमिट निकालना है. तो हम लोग इन दिस वे जब लिखते हैं ना, डेफिनेट इंडिकेशन इन दिस वे लिखा जाता है, लोअर लिमिट टू अपर लिमिट. ये किसका लोअर लिमिट, टाइम का, ये अपर लिमिट टाइम का है. तो इसमें फिर इसको इंटीग्रेशन किए हैं, फिर हम लोग क्या कहते हैं ना, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, माइनस ऑलवेज माइनस ही साइन होगा, माइनस लोअर लिमिट. तो उसके बाद थोड़ा सिंप्लीफाई कर दिए हैं, तो मिल गया कितना ना, v = 44 मीटर पर सेकंड. तो फ्रॉम द एक्सप्रेशन ऑफ द एक्सीलरेशन वी आर फाइंडिंग आउट द वेलोसिटी यहां पर. तो इसमें एक इंटीग्रेशन, एक इसे रिवर्स प्रोसेस हम बोल सकते हैं, फिर अगर वेलोसिटी का एक्सप्रेशन था तो हम लोग डिफरेंशिएट कर देते, एक्सीलरेशन मिलता था. और एक मान लीजिए सेम एक्सप्रेशन हम ले लेते हैं फॉर द वेलोसिटी, लेट अस सपोज v इज गिवन 3t स्क्वायर प्लस 2t प्लस 2, वेयर t इज द टाइम, द ऑब्जेक्ट इज मूविंग अलोंग x एक्सिस, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द ऑब्जेक्ट.
That means here velocity is given, we have to find out the distance traveled. इसमें हम लोग definite integration करेंगे. From t is equal to 0 to t is equal to 2 second, इसमें कितना distance गया है. दूसरा ली है next 2 second, मतलब t is equal to 2 second से लेकर t is equal to 4 second में कितना distance गया है. तो दो questions से मान लीजिए. First हम लोग को निकलना होगा 0 से लेकर के जो कितना distance गया है वो हम निकालेंगे. तो delta x by dx by dt, that is the v, हम ये तो जानते हैं. तो फिर हम लोग क्या करना, dx कितना होगा, नतीजे into dt किए हैं, फिर integration लेना होगा. इसमें जब 0 टाइम में था तो हम लोग लेते हैं position था x naught, 2 सेकंड के बाद position मान ली x2 था, वह position हो गया. तो हम x naught to x2 लिए हैं, dx integration 3 t square dt. तो इसमें 0 to 2, इसमें plus 2 t dt, 0 to 2 plus 2 into dt, 0 to 2, 3 तो बाहर निकल के आ जाएगा. t square कितना होता है, t cube by 3 होगा, 0 to 2 plus 2 into t square by 2, 0 to 2 plus 2 into 0 to t, 0 to 2. यहां पर देख लीजिए, मतलब इसमें जो है इसको इंटीग्रेशन आपको समझ जाइए. पहले से इंटीग्रेशन है, t square का होता है t cube by 3, t का होता है t square by 2, dt का होता है t इंटीग्रेशन. फिर हम लोग जो लिमिट दिया हुआ है, हम लिमिट पुट करेंगे. जैसे यहां पर जो लिमिट था, x का लिमिट था, देयर इज द लोअर लिमिट इज द x नॉट, जहां से इनिशियल की बात कर रहा हूं, अपर लिमिट x2, 2 सेकंड के बाद की बात कर रहा हूं. तो इसमें अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट हम लेफ्ट में लिखे हैं, राइट में 3 3 कैंसिल हो जाएगा, 2 2 कट जाएगा, इसमें 2 रह जाएगा. इसमें हम लोग क्या करेंगे ना, 2 क्यूब माइनस 0 क्यूब अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, 3 तो पहले कट गया है. इसमें 2 स्क्वायर माइनस 0 स्क्वायर प्लस 2 इनटू इसमें 2 होगा. तो अल्टीमेटली कितना होना, 8 प्लस 4 प्लस 22 4, दैट इज 16 मीटर. दैट मींस डेल्टा एक्स जो है ना, वो पहला जो 2 सेकंड में 16 मीटर वो मूव किए हैं. नेक्स्ट देखिए, यहां पर जो बात आप देख रहे हैं, नेक्स्ट उसी में ही अगर हम बोलते हैं जो x2 से x4, दैट मींस 2 सेकंड से 4 सेकंड कितना गया है. तो हम लोग कैसे लोअर लिमिट 2 अपर लिमिट 4 हम लोग अप्लाई कर रहा हूं, लोअर लिमिट 2 अपर लिमिट 4. तो नेक्स्ट आप देखिए, इंटीग्रेशन तो सेम इंटीग्रेशन है, 3 t इसका होगा, t स्क्वायर का t क्यूब / 3, इसमें t स्क्वायर / 2, उसमें 2 into t होगा. इसमें फिर अपर लिमिट का 3 3 कैंसिल हो गया, 2 2 कट गया, तो इसे अपर लिमिट हो गया 4 क्यूब माइनस लोअर लिमिट 2 क्यूब प्लस अपर लिमिट हो गया इसमें 4 स्क्वायर माइनस लोअर लिमिट 2 स्क्वायर प्लस 2 into 4 माइनस 2. तो इसमें 64 अल्टीमेटली जो हम देख रहा हूं कितना हुआ है ना, इसमें आपका 64 minus 8 plus 16 minus 4 plus 2 into 2, ultimately कितना हो गया ना, 72 meter. तो next जो 2 second गया 72 meter, first 2 second में गया है 16 meter, 1 to 5 second कितना होता है, उसी से limit करेंगे. That means with the help of the definite integration, we can find out the distance traveled by that object at any time interval, एक particular time interval में, चाहे मान लीजिए कोई 1 सेकंड में 4 टू 5 सेकंड, 4 टू 5 जो 5 सेकंड में कितना गया है, 5 टू 6 मतलब 6 सेकंड में कितना गया, उसी से लिमिट लेंगे तो हम लोग निकल पाएंगे. तो हम लोग क्या देख रहा हूं, यहां पर जो वेलोसिटी दिया हो तो उससे हम लोग डिस्टेंस निकाल लिए हैं उस एक्सप्रेशन से. और डेफिनेट इंटीग्रल मतलब जो लोअर लिमिट अपर लिमिट पता है कहां से कहां तक हम लोग को लेना है. और इनडेफिनेट इंटीग्रेशन होता है तो हम लोग को लिमिट नहीं लेते. तो इस स्टेज के बाद क्या लिखते हैं ना, t क्यूब प्लस t स्क्वायर प्लस 2t प्लस c लिखते हैं. मान लीजिए इसमें तो x आता है, हम लोग इसमें कुछ नहीं लेते लिमिट. तो x इक्वल टू, अगर हम लोग यहां पर इनडेफिनेट इंटीगल करते तो x इक्वल टू होता है t क्यूब प्लस t स्क्वायर प्लस 2t प्लस c लिखना पड़ता है. तो उसमें एक एक्सप्रेशन नहीं मिलता था, कोई डेफिनेट वैल्यू नहीं मिलता है. तो डेफिनेट इंटीग्रल डेफिनेट वैल्यू मिलता है. हम लोग साइंस में ज्यादा डेफिनेट वैल्यू यूज करते हैं. लास्ट में एक एग्जांपल की हम बात कर लेते हैं, इसको भी हम यहां पर दिए हैं. इफ द इनिशियल वेलोसिटी ऑफ अ पार्टिकल इज u एंड द कोलिनियर एक्सीलरेशन एट एनी टाइम t = a into t, ये मतलब एक्सीलरेशन नहीं है, इट इज अ कांस्टेंट a into t, मतलब इज कोलिनियर एक्सीलरेशन दैट इज फंक्शन ऑफ टाइम. इसका मतलब a इज अ कांस्टेंट, इट इज नॉट a हियर एक्सीलरेशन फंक्शन ऑफ टाइम है, मतलब a into t इसी हिसाब से एक्सीलरेशन चेंज होते जा रहा है. तो वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल आफ्टर टाइम t, t टाइम के बाद इसका वेलोसिटी कितना होगा आपको निकालना है. तो t टाइम के बाद वेलोसिटी कितना होगा निकालना है, तो हम क्या करेंगे ना, इसमें जो दिया हुआ है आपको dv dt, तो dv dt इज इक्वल टू कितना होता है a into t एक्सीलरेशन का एक्सप्रेशन. हियर इट इज नॉट द एक्सीलरेशन, इट इज अ वन कांस्टेंट. जैसे p into t मान लीजिए, चाहे c into t, c एक कांस्टेंट है, चाहे k into t ऐसे कुछ सोच लीजिए. तो dv dt is equal to this, तो dv कितना होगा ना, a t into dt. हमको वेलोसिटी निकालना है तो एक्सीलरेशन से स्टार्ट करना होगा, क्योंकि हम नीचे जाना है इसमें.
डिस्टेंस निकालना तो वेलोसिटी से स्टार्ट करना होता है इंटीग्रेशन में। तो भी डीवी इक्वल टू ए टी इंटू डी टी, तो इसमें हम इंटीग्रेट करेंगे, इनिशियल वेलोसिटी यू था, फाइनल वेलोसिटी भी डीवी, इसमें टाइम हम लोग शुरुआत से कितना जीरो से लेकर टी टाइम के बाद की बात करेंगे, तो हम लिमिट ऐसा ले लिए। तो इंटीग्रेशन डीवी का भी हो गया, तो यू टू भी हो गया, लोअर लिमिट अपर लिमिट दिया हुआ है क्वेश्चन में, जो यू से स्टार्ट किया था, उसके बाद आफ्टर टाइम टी वेलोसिटी कितना होगा, भी एक्चुअली भी हमको निकालना है, जो अपर लिमिट दिया हुआ है वी हैव टू फाइंड आउट दिस, इसको हम लोग निकालना चाहते हैं। तो अपर लिमिट ली है, यू इज गिवन हियर और ये कांस्टेंट है, तो डी टी डी टी का इंटीग्रेशन होगा टी स्क्वायर बाई टू, तो हो गया जीरो टू टी टी स्क्वायर बाई टू, तो इसमें ए इंटू टी स्क्वायर बाई टू माइनस जीरो, तो हाफ इंटू ए इंटू टी स्क्वायर हो गया है। इन दिस केस ए इज नॉट एक्सेलरेशन, बार बता रहा हूँ, तो वी माइनस यू इज द हाफ इंटू ए इंटू टी स्क्वायर, तो वी इक्वल यू प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। तो ये था हमें एक लेसन है, इसमें आपको एक ही लेसन में आपको बेसिक आइडिया ऑफ डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन हाउ दीज आर यूज इन फिजिक्स इन मैकेनिक्स, ए बहुत आइडिया मिल गया है इसमें आपको, फिजिक्स में मेरा कल से इतना आइडिया लेकर चलोगे तो 80% जो काम हम लोग का इसी में से निकल जाएगा, एक ही क्लास से निकल जाएगा। इसमें कोई पूछता है जो सर हमको समझ में आता है इंटीग्रेशन करेंगे, क्वेश्चन दिया होना डिफरेंशिएट करेंगे, अगर मान लीजिए एक्स दिया हुआ है वी निकालना है, डेफिनेटली आपको डिफरेंशिएट करना होगा, वी दिया हुआ है ए निकालना है तो आपको डिफरेंशिएट करना है, और कहीं ए वी दिया हुआ है एक्स निकलना है, डिस्टेंस निकलना है, क्लियरली इंटीग्रेशन करना होगा। एक्सेलरेशन से हम लोग वेलोसिटी मिलता है, इंटीग्रेशन से वेलोसिटी से हम लोग को टोटल डिस्टेंस मिलता है। तो ये कॉन्सेप्ट एक क्लियर हो जाए तो हम लोग फिजिक्स में बहुत आगे बढ़ जाएंगे। तो ये एक यहाँ पर है, नेक्स्ट क्लास हम नया कोई टॉपिक लेकर आएंगे हम लोग, आज यहीं तक है।